हेलो एवरीवन गाइस, अगर घर में किसी को भी खांसी हो जाए ना तो पूरा घर में तबाही मच जाता है। जी हाँ गाइस, खांसी एक ऐसा चीज है कि हर लोग डिस्टर्ब हो जाते हैं घर में। अगर आपके घर में कोई स्टूडेंट है उनको भी प्रॉब्लम होती है, अगर घर में कोई बड़े बुजुर्ग हैं उनको भी काफी ज्यादा तकलीफें होती हैं, और जिनको हो गया होता है उनको तो होती ही होती है। तो गाइज आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगी कि अगर कितना भी पुराना आपको खांसी हो गया है, आपको क्या करना है, कैसे करना है, ये सारा कुछ इस वीडियो में बताने वाली हूँ। लास्ट तक के देखिएगा। छोटा सा वीडियो है लेकिन काफी ज्यादा यूजफुल होगा। जी हाँ गाइज, आपने हरे का नाम सुने होगा, हरा बहेरा। जी तो बहेरा नहीं, हरा, ठीक है। ये आपको जड़ी बूटी जहाँ पे मिलता है मार्केट में, उस दुकान में आपको मिल जाएंगे। छोटे छोटे होते हैं और ये जो देख रहे हैं इस टाइप के ही होते हैं। तो ये हमारे लिए खांसी में काफी जबरदस्त काम आता है। अगर आपको खांसी हो गया है तो आप उसको 1 से 2 हरे को लेकर के, एक ही, 2 नहीं, एक छोटे से लेकर के मुंह में दबाए रखिए। 2 से 3 दिन दबाए रखने से आपको कुछ नहीं करना है। जब भी खाना खा लेना है, खाना के बाद सोने जा रहे हैं तो उसके पहले एक मुंह में दबा के रखना है। इससे क्या है ना, आपको खांसी से छुटकारा मिल जाएगी। कितना भी पुराना खांसी होगा वो खत्म होंगे, एंड उसके साथ साथ आपको गला का भी राहत मिलेगी। क्योंकि जब खांसी हो जाते हैं ना तो हमारे गले में ना बहुत ज्यादा दर्द हो जाती है, और खांसी की वजह से पूरे बॉडी में दर्द हो जाते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही असरदार वाला उपाय आप लोग के साथ शेयर करी हूँ। बहुत ही अच्छा है, आप लोग जरूर से ट्राई कीजिएगा, और वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर दीजिएगा। थैंक यू।